ये है बंदर मियाँ, आंखों पर चश्मा, हाथ में खाली बोतल और दिल में जूस पीने की बहुत ख्वाहिश। रात को जब सब सो गए तो बंदर चुपके से जूस के स्टॉल पर पहुंचा, आहिस्ता से बोतल भरी और हंसते हुए जूस पीने लगा। पहला घूंट पीते ही अजीब हुआ, बंदर की कमर से रंग बरंगे पर निकल आए, वो हवा में अलिफाने लगा। बंदर खुशी से अलिफाड़ रहा था, मगर अचानक एक ऊंची इमारत आ गई सामने। बंदर आंखें बंद करके बच निकला, बस थोड़े से फासले से, और फिर अचानक जादू खत्म हुआ पर गायब, और बंदर धड़ाम से जमीन